आज की जो हमारी गेस्ट हैं, उन्होंने एक जमाने में शायद बहुत तपस्या की होगी कि वो इस इंडस्ट्री की बिग बॉस बन जाएं। नन अदर देन रश्मि देसाई इज माय नेक्स्ट गेस्ट। उनका हर शो, उनका हर किरदार हमारे दिलों में एक जगह बना चुका है, पर आज वो जिस बारे में बात करने वाली हैं, इससे पहले उन्होंने इस टॉपिक पर कभी चर्चा नहीं की है, एंड दैट इज स्पिरिचुअलिटी। थैंक यू सो मच रश्मि फॉर कमिंग ऑन माय शो, एंड इट्स अ ग्रेट ग्रेट प्लेजर to talk to you about something which I always wanted to know from your end. I am a spiritual person and this show is all about spirituality. So starting from the first question, what is spirituality to you? What is your definition of spirituality? Spirituality, you know, there is something people have their names, like main Hindu, main Catholic. So ye sab samajhne mein mujhe bahut time lag gaya tha. Now I have understood over the period of time, everything that you connect with and you feel that you are right, for me that is the spirituality. And I believe that, you know, I believe in the sign and the signals and the universe. That is something is spirituality for me. Doing karma is spiritual. It's a spirituality to you. So coming back to karma, like it's been a tagline for so many people that, you know, karma and how do you do the deeds, you get that back. So if I connect with that point of karma, do you feel that karma plays the most important role in making big careers or making financial success and abundance? Even if you don't do any big karma, then also you can achieve it? Yeah, I feel in our country there is a myth of saying this, achhe karm karoge to achha paoge. फिर उसके अंदर थोड़ा रिलीजन ऐड कर देते हैं कि ओ आवर रिलीजन डजंट अलाउ ऑल दैट थिंग, सो वी डू एंड मिसअंडरस्टैंड आवर ओन रिलीजन एट टाइम्स एंड वी थिंक दैट व्हाट इज दिस हैपनिंग बिकॉज दैट रिलीजन विल इज नॉट हेल्पिंग मी इन माय प्रैक्टिकल वर्ल्ड. So how do I connect myself when it's so much of complications around me? So मैं बैठ के भगवान को तो नहीं बोल सकती ना, भगवान जी ये कर दो, भगवान जी वो कर दो. Right. So that if I talk about karma, will also have a certain kind of belief system that you built inside your head and within you. That you follow basically. Yeah. Yeah. So that is something people need to understand, and I have noticed that I think. मैंने अपनी मॉम को रिसेंटली पूछा था धर्म बड़ा या कर्म बड़ा, तो मेरी माँ ने मुझे हंस के जवाब दिया, जब दूध में शक्कर घुल जाती है ना तब पूछना कि धर्म बड़ा या कर्म बड़ा, काम तो दोनों मिल बांट के ही करते हैं ना. तो इट इज द स्ट्रेंथ दैट वी बिल्ट एंड द पावर हैव द पावर दैट द वर्ल्ड इज हैविंग. People need to understand that ki dono ka hi balanced hona bahut zaruri hai. If the balance is not there, that Absolutely. Is the reason people are facing a lot of problems. Yes, and being unbalanced, I feel when you're not in balance, things go haywire, and then also you want to connect to that higher power to come back in balance, the power yeah. within you. So coming it's back to that point of being within you and balance, do you believe in any one higher power where you connect or you pray to when you are going through up and downs in your life? Like we all pray, किसी एक शक्ति में हम जब विश्वास करते हैं कि अब चीजें नहीं हो रही हैं उतनी अच्छी, तो भी हम एक होप रखते हैं कि यहाँ से सब अच्छा होगा. मैं करती हूँ, मैं वैष्णो देवी माता में बहुत बिलीव करती हूँ, मेरे जो गुरु है उनमें बहुत बिलीव करती हूँ. दीज टू प्लेसेस एंड दीज टू उनके नाम में ही इतना पावर है मेरे लिए कि अगर उनका नाम भी पड़ जाता है तो मैं आंख बंद करके अपना काम कर लेती हूँ. इफ द पर्सन इज ट्राइंग टू इवन कॉन मी दैट आई हैव दैट बिलीव सिस्टम इन मी दैट कि यू नो कुछ भी हो जाए दैट द माता रानी इज गोइंग टू सेव मी, दैट इज माई बिलीव सिस्टम. बट मैं उसके साथ कर्म भी कर रही हूँ. So you have balanced the spirituality and the practicality. Yeah, because when you're doing your karma, you have to go step by step and you follow step. You will not fall into any kind of trap. But if you look for a shortcut, then it's a trap. Then it's a trap. So that is not called a karma. This is called your karmic, I feel.
कि आप जैसा करोगे वैसा पाओगे. कहीं ना कहीं वो बेल्ट वापस कर्मा की शुरू हो जाती है. दैट इज सो ट्रू. एंड इन दिस इंडस्ट्री लॉट ऑफ ट्रोलिंग, नेगेटिव वाइब्स एंड जेलसी एंड इविल थिंग्स डू प्ले अ रोल ईच एंड एवरी डे. So do you believe in these things and do you take any protocol of having protected or do you go into any sort of meditation to unwind yourself and break those energies around you? Yeah, I do believe. You know, I never had I was not a privileged child to have everything in hand, whatever I had wished for. I had to have worked really hard on to whatever I had, my dreams, and I have achieved till now. मुझे इजिली नहीं मिला है कुछ भी. आई हैव अर्नड इट एंड आई एम वेरी प्राउड ऑफ इट. एंड इनफैक्ट माई फैमिली, माई फ्रेंड्स आर प्राउड ऑफ इट बिकॉज मैंने अपनी लाइफ में हाई देखा है जो शायद बहुत कम लोगों ने देखा है. और मैंने अपनी लाइफ में वो लो भी देखा है. इवन आफ्टर अचीविंग सक्सेस, आफ्टर हैविंग सक्सेस, आई डिडंट हैव फूड. I was sleeping inside my car, which is actually on the road for 3 days. And that is after having a success and I was bankrupt. I was into my own this thing to try and find out that, you know, मैं इतना messy कैसे हो सकती हूँ. That, you know, एक रश्मि देसाई जो दुनिया जानती है और एक रश्मि देसाई जिसको मैं जानती हूँ, उन दोनों के बीच में इतना contrast पैदा हो गया कि वो खींचतान में ना मैं खो गई थी और मुझे समझ ही नहीं आया मैं क्या करूं. तो मुझे ऐसे लगा भाड़ में गया सब, भाड़ में गए लोग, भाड़ में गए अपनी फैमिली, दुनियादारी, काम, पैसा. मैंने अपना बैग पैक किया और मैं उस टाइम पे सब छोड़ के जम्मू निकल गई थी. आई लाइक आई एम गोना लिव अ वेरी नॉर्मल लाइफ. आई डोंट केयर अबाउट पीपल एनी मोर नाउ. And I don't want to also think about anybody but me because I'm here. For some, मैं बहुत बहुत messed up थी. तो there was only one belief system I had was only spiritual way. That the reason I used to fight back. Right. तो जब मैंने अपने आप को वापस zero पे ला दिया और मैंने जब accept कर लिया कि हाँ मैं zero हूँ and then I realized that, you know, बचपन से हम सोचते थे अरे यार जीरो है जीरो है, but zero has lot of power. Power. True. And मैंने उसके बाद look back ही नहीं किया. I never looked back. And I was like, I think it's just the acceptance that you have after losing out something and you don't get victory and that, you know, failure. If you don't accept that कि oh shit यार मेरा तो ऐसे हो गया और अगर मैं ऐसे करके बैठ जाती तो यू नो आई वुड हैव फॉल फॉर समथिंग. अरे नहीं मैं ये कर लेती हूँ, अरे नहीं मैं ये कर लेती हूँ. आई हैड एक्सेप्टेड माय रियलिटी एंड दैट्स हाउ आई स्टार्टेड अगेन. एंड स्लोली स्लोली वन बाय वन आई गॉट एवरीथिंग दैट आई वांटेड टू डू. एंड आई वाज हैविंग अ लॉट ऑफ पेशेंस. आई हैव लॉट ऑफ पेशेंस. ओवर द पीरियड ऑफ टाइम आई हैव लर्नड अ लॉट ऑफ थिंग्स. सो उससे मुझे ऐसे लगा ठीक है अभी नहीं तो बाद में होगा. अच्छा मैं कम बोलने लग गई, मैं डिप्रेशन में भी थी तो मुझे डिप्रेशन का मतलब ये नहीं कि मैं बात नहीं और बाउरी हो गई थी, बट मुझे बात करना नहीं अच्छा लगता था. There was no connectivity with me and the other person. मुझे समझ नहीं आते थे लोग, या तो मुझे ऐसे लगता था कि मैं शायद इतना ज्यादा समझती हूँ कि मुझे उन लोगों से कनेक्ट करने नहीं हो पा रहा. या तो मैं बहुत अच्छी हूँ या तो देर इज नो कनेक्शन, ओनली बहुत बुरी हूँ. It's slightly difficult to understand people who are not ascended to that level. It's not important that you have achieved or you have not achieved. It's like you ascended and it was slightly difficult for you to understand normal people. Yeah. You know? And that's what actually happened with me. But then I accepted my reality. There were a few things I was not comfortable in communicating. But then I realized that ke bol ke kya hi ho jayega na? मतलब नहीं है बोल के. आई हैव टू वर्क एंड इफ अंटिल अनलेस आई एम नॉट विलिंग टू वर्क एंड आई एम नॉट रेडी टू गिव द चॉइस एंड टेक द चॉइसेस देन नथिंग इज गोइंग टू हैपन. एंड दैट हेल्प्ड मी अ लॉट. आई एक्सेप्टेड माय रियलिटी, आई एक्सेप्टेड माय मिस्टेक, आई हैव लर्नड टू से नो इन ग्रेसफुल वर्ड्स. एंड ना बोलना मतलब लोगों को ना सुनना अच्छा नहीं लगता है, बट कई लोग ऐसे होते हैं जिनको ना बोलना आता ही नहीं है. आई एम वन ऑफ देम. तो उसकी वजह से मुझे ऐसे लगता है नो आई हैव टू लर्न टू से नो.
at the right time. Otherwise, this is going to be very difficult for me. And I started again and never looked back. And touch wood, I'm more than happy. तो वो जो कर्म और धर्म है वो बैलेंस थोड़ा करने आ गया. Also, I feel that the way you have projected this entire thing, that means changing others is other. You made an effort and changed yourself to turn around the situations outside. Yes, because you know, when you're doing good, no, people will be with you. People want you to be around. People learn from your mistake. But openly, they will not admit, oh, I also did. Lot of people doesn't have the courage to accept that mistake I did. Or we power did. Again. No, they did. Yeah. It's people are ready to talk about it, but people are not openly ready to learn and accept from it, all that thing. And I never bothered after a certain point. क्योंकि मुझे एक चीज समझ में आ गया कि यार मेहनत मैंने की थी, सक्सेस अगर मेरी है और उन लोगों की है जिन्होंने मेरे लिए मेहनत की है, तो मैं उनकी सुनूंगी ना, ना कि मैं ये बॉदर करूंगी कि लोग क्या कहेंगे. लोग तो मेरी गलती से शायद सीखेंगे इनफैक्ट, एंड दे शुड बी ग्रेटफुल अबाउट ऑल दैट थिंग. एंड इवन इफ दे आर नॉट दैट आई एम आस्किंग फॉर, बट आई एम हैप्पी दैट यू नो यू शुड. जब आपको आपका सक्सेस अच्छा लगता है ना, तो आपको आपकी फेलियर भी उतनी ही अच्छी लगनी चाहिए. इट्स बिग टाइम एक्सेप्टेंस ऑफ बोथ द थिंग्स एंड मूविंग फॉरवर्ड विद इट एंड मेकिंग इट अगेन अ सक्सेसफुल करियर. कमिंग बैक टू हाउ यू केम बैक एंड यू हैव लाइक लास्ट ईयर द वर्क यू आर डूइंग, एवरीबॉडी इज वांटिंग यू मोर एंड मोर. सो हायर पावर कनेक्शन समझ में आया, योर बिलीफ सिस्टम समझ में आया. वन क्वेश्चन कमिंग इन साइड माई हार्ट फॉर यू इज दैट जब रिजेक्शन मिलते हैं, जो हमें चाहिए उसकी डेस्पिरेशन होती है, प्रोजेक्ट हो, करियर हो, लव लाइफ हो, बट हमें रिजेक्शन मिलते हैं, हाउ डू यू बीइंग सो सक्सेसफुल टेक इट? अगर कोई रिजेक्शन हुए हैं तो होता है, बहुत बार होता है, बिकॉज यू नो पीपल आर एट टाइम्स दे यूज लॉट ऑफ डिफरेंट काइंड ऑफ वर्ड्स फॉर मी and they say that oh ho no no it is not going to work. तो मैं सोचती थी कि शायद यार मुझमें कोई प्रॉब्लम हो सकती है, तो लेट मी जस्ट फाइंड आउट व्हाट इज द इशू. बट देन यू नो अदर पर्सन इज ट्राइंग टू स्टेप वन स्टेप अहेड, टेकिंग माय आई डोंट नो हाउ टू प्रोनाउंस इट, बट वो कहते हैं ना किसी और का सहारा लेके हम सीढ़ी चढ़ते हैं. और वही चीज गलत तरीके से भी होती है कि किसी और का सहारा लेकर हम सीढ़ी चढ़ते. एक होता है किसी की हेल्प लेना और एक होता है कि किसी को यू गिरा के चढ़ना. तो वो भी एक फेलियर में ही आता है. तो इट्स द वे यू अंडरस्टैंड. अपेरेंटली मेरे रीसेंट एक किस्सा हो गया था ना, आई वाज लिटिल हार्ट ब्रोकन. आई वाज लाइक यू नो द पर्सन आई डिड सो मच, बट आई एक्सेप्टेड इट कि अच्छा शायद मेरे नसीब में होगा करके. मैं इमीडिएटली वो नसीब के खाते में डाल दिया कि यार मेरे नसीब में होगा यार करके, कि यार पॉसिबल है, ऐसा हो सकता है यार. मैं जहां भी ऐसे करती हूँ ना, बट देन आई रियलाइज दैट कि माय कम्युनिकेशन इज आल्सो वेरी लेस एंड इट इज नॉट दैट स्ट्रांग इनफ यू नो दैट इज द रीजन वी आर फेसिंग दिस प्रॉब्लम. एंड द मोमेंट आई स्टार्टेड कम्युनिकेटिंग दे रियलाइज्ड ओके रश्मि इज डिफरेंट देन I had the projection और वो break हुआ and now slowly steadily things are coming in a beautiful way and a positive way. So I'm happy that I'm working, but I did not say anything wrong about other person or you know I didn't feel के. But हाँ वो एक suddenly वो होता है ना कि मैंने connection ही तोड़ दिया कि मुझे बात नहीं करनी इस इंसान से. So that is also a one kind of failure that a person need to realize that you know aap mein bhi to khami hai, aap bhi to communication strong nahi rakhte ho, aap bhi jaldi se bharosa kar lete ho, aap bhi hard work bahut zyada karte ho. Ek hota hai bahut smart hard work aur ek hota hai ki lage raho wala hard work. So dono ka difference samajh mein aaya slowly. To main meri mom ne mujhe bola tha bachpan mein, bolti thi, to mujhe ab us cheez ko aaj samajh mein aaya, gadha mazdoori mat karo. ट्रक का ड्राइवर बन के मजदूरी करो, दोनों की करो, तो दोनों ही करते हैं. मैंने बोला यार पता नहीं क्यों मम्मी बोलती है मुझे गधे से क्यों कंपेयर करती है, समझ में आया. बेसिकली क्या हो रहा है ना कि लाइफ के इंसिडेंसेस के साथ साथ यू हैव अंडरस्टूड योर सेल्फ एंड यू आर मोर इनटू योर सेल्फ. जब हम खुद के अंदर जाके चीजें देखने लगते हैं ना, तो हमें सारे सवालों के जवाब आसानी से मिलते हैं.
and it becomes easy for us to walk on the path. It's very easy, but you know, आप हमेशा accept acceptance इंसान में बहुत कम होती है. There's a very beautiful question that you asked me that you know spiritual आप कैसे connect करते हो God, you know God का सबसे beautiful creation जो पुराने ज़माने के लोग बोलते थे, कहावत देते थे, बोलते सबसे सुंदर creation अगर भगवान ने कुछ किया है तो वो है इंसान. और सबसे सबसे खतरनाक क्रिएशन भी अगर किसी की है तो वो भी भगवान ने इंसान को बनाया है. सो ट्रू. क्योंकि आप या तो आप बहुत कुछ बना सकते हो, अब बना तो आप बहुत लेते हो, बिकॉज ह्यूमंस ओनली हैव द पावर टू कम्युनिकेट, टू हैव अ प्रॉपर कम्युनिकेशन एंड द रिलेशन एंड यू नो टू बिल्ड समथिंग. आई थिंक लास्ट ईयर जब लॉकडाउन लगा था, आई एम श्योर आपने भी देखा होगा, तो महाभारत रीरन हुआ था जब बचपन में देखते थे. रिमेम्बर? करेक्ट. आई हैड दिस क्वेश्चन, आई लाइक मम्मी मैं भी ऐसे धनुष लेकर आती हूँ और एक तीर चलाती हूँ, ऐसे हवा में देख के मंत्र वंत्र करती हूँ जो मुझे आते हैं, तो बारिश होगी क्या? So you are believing suddenly in creating things, because महाभारत में कहीं ना कहीं वही दिखाया जाता था that human in power is a creator. And we all should believe. Savage answer दिया. My mom said, हाँ रजनीकांत कर सकता है तो तू क्यों नहीं कर सकती. Your mother is a powerhouse for sure. She's giving you my so mother is a great humor. Yeah, and she is. See, mothers are anyways biggest creators. So now they have seen the life how it goes. So उनको पता होता है कहीं ना कहीं कि कैसा आंसर हमारे बच्चे को ना सेटिस्फाई कर पाएगा, because they have seen you growing up, right? But is lockdown के समय में और भी दो है जो इतने vague answers का wait करते रहते हैं, because one is just 13 and one is 9. मेरे माय ब्रदर्स डॉटर एंड सन, तो आधा टाइम उनके साथ निकल जाता है, न्यू थिंग लर्निंग, न्यू थिंग्स एंड डूइंग एक्टिविटीज विद देम. सो इट्स वेरी एक्साइटिंग फॉर मी टू बी विद अ चाइल्ड, बिकॉज अगर कोविड के अगर ऐसा डिप्रेसिंग माहौल होता है तो यू नो किड्स गिव यू सर्टेन काइंड ऑफ हैप्पीनेस एंड आई रियली एंजॉय दैट. यस. सो मैं ये पूछ रही थी कि लास्ट ईयर आपकी मैंने बहुत सारी पिक्चर्स देखी घर के लोगों के साथ में, प्लस करियर सफरिंग unknowingly actors ke saath ho raha hai because of the work is going off air ho raha hai sab kuch, sitting at home becomes a pressure because you're always busy shooting, interviewing, to isko handle karne ke liye mentally apne aap ko kya samjhaya hai, how you have prepared yourself that you, when you come out from this lockdown you're as fresh and as welcoming that the projects do come to you and you actually handle it easily. But you know, for me, I think it was not that difficult because I was already in a lockdown when I came out, and within a month, I went into a lockdown. Yeah. So mentally staying home for somebody who's constantly working is very difficult. तो वहाँ मेरा एक आई फील मेरा तो प्लस पॉइंट ही हुआ कि मुझे एटलीस्ट मेंटली आदत थी. आई वाज नॉट दैट डिस्टर्ब लाइक माय अदर फैमिली मेंबर्स. एंड यू नो because of lockdown we never stayed all of us together. Okay. First time in life, in fact my brother and I have stayed together after 23 years. Aur mere ghar mein sab dare hue the ki agar ye saath mein hai, matlab Anu aur Parmanu saath mein hai, blast hoga, pata nahi kya hoga. To ghar ka mahol aise hai na, border bana ke rakhi hui thi ghar mein. तुम्हारे में ये क्या है यार, ऐसा कैसे आया? मैं बोली इसकी छोटी बहन हूँ, ये मेरा भाई है, और मैं अगर इसको मार दूँ तो, और ये मेरे को कुछ भी बोल दे तो क्या फर्क पड़ जाएगा, इट्स बिटवीन ब्रदर एंड सिस्टर. तो वो सारी चीजें देखी तो हम लोग ने टाइम पास हमारा हो जाता था, बिकॉज देयर वाज सो मच टू टॉक बिटवीन मी एंड माय ब्रदर. नेवर गॉट द अपॉर्चुनिटी. ही यूज्ड टू थिंक दैट आई एम डफ एंड आई यूज्ड टू थिंक दैट ही इज डफर. दैट्स हाउ ही स्टार्टेड द कन्वर्सेशन. And like bent on and on and on for like for a week, 10 days. And then he told me at the end, I was like, I'm proud of you. I said, I have a huge proud on you. तो बोलता है ऐसे क्यों अचानक से? मैंने बोला तूने दो बच्चे पैदा किए ना, वो मेरे को बहुत प्यारे हैं, तो उससे बड़ा काम तो कर नहीं सकता था. So our bond became even more stronger, and family-wise, then we decided that you know, हम सब साथ में ही रहेंगे. There is no point अभी अलग-अलग रहना मतलब नहीं बनता. तो हमने साथ में रहना शुरू कर दिया. और फिर जब lockdown हुआ था, तब honestly speaking, मुझे अपनी family के साथ बहुत time मिल गया to undo lot of thing and to restart lot of things.
because there were a lot of disturbance in my family also when I had differences between my family. तो हमारे पास एक बहुत कन्वीनियंट चीज था कि हम लोग अवॉइड मार देते थे एक दूसरे को कि छोड़ना जाने देना बाद में अरे हटाना होगा करना है तो करेंगे नहीं करना है तो करेंगे फ्रॉम बोथ द साइड वी हैड द सेम एटीट्यूड इन बट ड्यूरिंग द लॉकडाउन इट बिकेम मोर डिफिकल्ट बिकॉज यू नो बिकॉज ऑफ द किड्स वी ऑल डिसाइडेड कि हम लोग सब साथ में रहेंगे करके और मुझे बच्चे बहुत प्यारे हैं एंड देन फिर मुझे घर का माहौल मिला एंड आई वाज लाइक अच्छा ये सब तो मैंने बहुत मिस किया था आई हैव नोटिस्ड लॉट ऑफ चेंज इन मी इवन माय फैमिली टेल्स मी माय भाभी टोल्ड मी देन लॉट ऑफ चेंज इन यू रश्मि दे कॉल मी सोनू एंड एंड मॉम इज हर एक अलग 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 इंसान की अलग अलग चॉइसेस थी तो वैसे आप जब अकेले रहते हो ना तो आपको 2BHK बहुत बड़ा लगने लगता है पर जब आप इकट्ठे रहते हो ना तब आपको 2BHK क्या 5 कमरों वाला घर भी छोटा लगेगा सो ट्रू तो मेरे साथ वही हुआ और मैं एंजॉय कर रही थी एवरी मोमेंट एवरी सेकंड आई वाज एंजॉयिंग इवन माय फैमिली हैड अ ग्रेट ग्रेट टाइम हमारी बॉन्ड एकदम स्ट्रांग हो गई एंड देन आई रियलाइज दैट यू नो इस कोविड में एक चीज बहुत अच्छी हुई थी लास्ट ईयर के लॉकडाउन के बीच कि जो बहुत सारी पेंडिंग चीजें हैं कि बाद में देखेंगे अच्छा देख लेंगे यार क्या होता है क्या नहीं होता है अच्छा ठीक है उन सारी चीजों के लिए ना उनको टाइम मिल गया है मिल गया तो वो जहाँ अपने आप को लेके एक फ्रिक्शन होते रहता था दो लोगों के बीच में एक रिलेशनशिप के बीच में आइदर इट्स फ्रेंडशिप और अ लवर और यू नो डॉटर और सन और वाइफ हस्बैंड एनी बीट एनी रिलेशनशिप दे हैव मोर क्लैरिटी नाउ और अगर वो अगर किसी चीज को खींच भी रहे हैं ना कि अच्छा हम तो एडजस्ट कर रहे हैं एट द एंड ऑफ द डे दे आर गोना बी हैप्पी बिकॉज़ दिस इज जस्ट अ फेज एंड दिस शैल टू पास करेक्ट एंड दे विल रियलाइज दैट दिस वाज द बेस्ट चॉइस दे हैव मेड इन लाइफ सो ट्रू बिकॉज़ साथ रहकर बहुत सारी चीजें पता चली क्लैरिटी आ गई क्लैरिटी इज एज वेल जो अलग अलग रहते हैं बहुत वक्त बाहर तो नहीं पता चलती है बिल्कुल नहीं बिल्कुल नहीं और आप काम होता है तो ऑफ कोर्स यू गुड गिव योर प्रायोरिटी टू योर अदर थिंग एंड अदर लाइफ इन सो अब ये चीज है पाइल अप होते होते दिस हैज बिकम मोर सॉर्टेड या तो घर में बैठ के मैंने बहुत लोगों के देखे कॉन्फ्लिक्ट हुए झगड़े हुए अब एक टाइम के बाद ना मेरे भी घर वाले अभी 1 साल हो गया तो 1 साल के बाद यार क्या है यार इतना इकट्ठे रह रहे बट सबके अपने अपनी प्रेफरेंसेस है सबको अपना एक स्पेस चाहिए बिकॉज इट्स अ इट्स स्पेस इज नॉट कि हमको अकेले स्पेस इज समथिंग पीपल नीड टू रियलाइज दैट टू हैव मोर क्रिएटिविटी टू एक्सपैंड योर क्रिएशन अराउंड यू मे बी वॉट एवर फील्ड यू आर वर्किंग इन मे बी यू नो एज अ पर्सन यू नीड दैट स्पेस टू ग्रो एज अ पर्सन एंड पीपल हैव जस्ट इनसिक्योरिटीज जिन्होंने पाल ली थी मुझमें भी थी डिसकंफर्ट एक कंफर्ट शब्द हमारी लाइफ में जो आ गया था नथिंग कम्स विद अ कंफर्ट एवरीथिंग हैज इट्स प्राइस एंड यू हैव टू पे फॉर इट बीट इट्स इमोशन मनी एनी काइंड ऑफ काइंडनेस और एनी काइंड ऑफ दैट बट यू हैव टू इन्वेस्ट समथिंग कुछ फ्री में नहीं आता द वो साइकिल जिस दिन हम समझ लेते हैं ना जिसके पानी में से हवा आती है फिर बादल में जाते हैं बादल वापस पानी की तरह गरजते हैं पूरी साइकिल समझ जाते हैं या तो मुझे वो सारी चीजें स्कूल में सिखाई हुई छोटी सी इट वाज वेरी स्टूपिड फॉर मी बट देन आई रियलाइज दैट एवरीथिंग एज इट्स इट्स यू आर एक्सचेंजिंग एन एनर्जीज इट्स ऑल एक्सचेंज ऑफ एनर्जी या एंड रश्मि डू यू बिलीव इन पावर ऑफ मैनिफेस्टेशन डू यू यूज एनी सॉर्ट ऑफ टेक्निक और मोडालिटी टू मैनिफेस्ट थिंग्स इन योर लाइफ मुझे ऐसे लगता था कि 17 व्हेन यू आर इन योर टीनेज नो दैट्स द बेस्ट मैनिफेस्टिंग टाइम क्योंकि आप को मैनिफेस्टेशन तो नहीं समझ में आता है ना ही आप दिया बत्ती करते हो ना ही आप मेडिटेशन में बैठते हो बट आप एक चीज के पीछे पड़ जाते हो कि मुझे ये चाहिए और वो बहुत ही रिलीजियसली आप करते हो अच्छा मुझे ये गाड़ी चाहिए अच्छा मुझे ये घर चाहिए अच्छा मुझे ये AC चाहिए अच्छा मुझे अपने बैंक में इतने पैसे चाहिए आप लगे रहते हो So true. So that is also manifestation. तो मुझे ऐसे लगता है कि that is the best age when you create something. और कई कई बार ना किसी किसी की life में बहुत कम आता है. They build a confidence first and then they build an empire. Yes. So that is also manifestation. मुझे ऐसे लगता है. हाँ
हाँ है, क्योंकि हर किसी का, क्योंकि उस उम्र में जो हमारा एक फ्री स्पिरिटेड नेचर होता है विच इज अनलिमिटेड, नो लिमिट्स, वो बहुत जल्दी मैनिफेस्ट करता है. Vulnerability is so strong and that is beautiful, you know, that helps you to create. I believe absolutely. In all that thing. Absolutely. So, फिर एक आखिरी सवाल आपके लिए कि पूरे दिन में, अभी तो lockdown है, but before lockdown and maybe definitely very soon after lockdown, in every day, what do you do certain things for your viewers and fans which keeps you connected or grounded? Because इस वक्त में negativity balance करनी है, hopes चाहिए, fears बहुत बढ़ गए हैं. So, आप कैसे इस चीज को अपनी लाइफ से दूर रखने के लिए क्या प्रैक्टिसेस करते हैं? You know, हम बोलते हैं, this I have learned with my brother. मैं ना बहुत practicality वाली की करती हूँ. मुझे ऐसा नहीं ऐसा नहीं age के बैठ जाऊँ, meditation करूँ. That gives me calmness, that gives me peace. अगर एक तरफ मैं बैठ के meditation करती हूँ, it helps me to connect with myself. जो इतना भाग दौड़ करने की कोशिश करती हूँ as Rashmi Desai, तो वो मुझे ठहराव देता है कि नहीं अभी अभी आराम कर ले, फिर भाग, फिर मेहनत कर. Yeah. तो वो मुझे देता है. But then you know, when I was a part of Big Boss, as a contestant, I have learned that what मुझे वहां पर एक टास्क आया था जहां पर आपको टीचर बनाना है और यूर अ स्टूडेंट. तो मैं ऐसे ही बैठी थी जहां पर एक टॉपिक निकला पॉजिटिविटी और नेगेटिविटी का. तो मैंने बोला इंसान पॉजिटिव और नेगेटिव कैसे हो सकता है? इंसान तो इंसान है. Correct. आपकी सोच नेगेटिविटी और पॉजिटिविटी होती है. और ये मैंने बोला भी है उसमें, जब मुझे पूछा गया था, मुझे आज भी याद है. तो अब मुझे ओवर द पीरियड ऑफ टाइम में ये मुझे मैं चिढ़ने लग गई थी ये दो शब्द, पॉजिटिव और नेगेटिव. मैं बोली यार ऐसा थोड़ी ना है, तेरे हिसाब से मैं नेगेटिव हूँ, मुझे लगता है मैं पॉजिटिव हूँ, पर दूसरा एक इंसान है जो मुझे बोल रहा है कि हाँ ही शी वेरी पॉजिटिव, यार मुझे बहुत एनर्जी मिलती है, शी इज हाउ वाइब्स आर सो गुड. But then there is somebody else who's saying that she's very, very negative. ऐसे भी बोलते हैं. But ऐसा नहीं होता है. Negativity is not something what you see and what you understand. Negativity is something when you want to do something, when you have your own desire, your dreams. And you know, उसमें आपको पहले hurdles नजर आते हैं. यार ऐसा हो गया तो, अरे ऐसा कर पाई तो, अरे यार मैं डर गई तो, अरे ये वो. That is called a negative. Bitty, and that is a negative thought. Doubts. Yes. And when you are holding a thought about a negativity for other person or a negative, that is an opinion. People needs to understand and that has to have a clarity. It is an opinion. It is a point of view. Correct. It's a judgment. It is not a negativity. And I realized that, oh yaar, main to depression mein thi, main aise bolti thi, and that is the reason I became so negative, ke I didn't realize only ki maine kitni sari cheeze miss kar di life mein yaar. Main kuch bhi karne jaati thi to main dar jaati thi, because meri life ke experience aise rahe hain. To maine apne last lockdown, last year mein, I think so, during I started my insta series called the RD show. इसमें मैंने हर तरीके के लोगों के साथ ना इंटरव्यू करने की कोशिश की थी. आई यूज टू गो लाइव एंड आई यूज टू टॉक टू देम, एंड देन आई रियलाइज दैट यू नो Rashmi, इट इज नॉट द पीपल आर नॉट नेगेटिव, पीपल द थॉट्स व्हिच कम इन योर माइंड इज नेगेटिव. आप किसी इंसान से मिल लेते हो और आप ये डिसाइड कर लेते हो अरे यार मेरी वाइब नहीं मिल रही है, दैट इज अ नेगेटिव थॉट. इट कैन बी लाइक अच्छा हाँ मिलके, इट्स एन एक्सपीरियंस. अच्छा मैं इंसान से मिली, अच्छा हाँ माय एक्सपीरियंस वाज नॉट दैट ग्रेट, आई वुड नॉट लाइक टू मीट दैट पर्सन. सो इट हैज टू बी इन दिस काइंड ऑफ अ फ्रेज रादर देन पुटिंग एंड यूजिंग टैगिंग इट. या एग्जैक्टली, इट्स काइंड ऑफ अ टैग. या एंड लास्ट ईयर आई थिंक ऑगस्ट के आसपास से आई स्टार्टेड रीडिंग्स. मुझे रीडिंग का शौक बहुत था, बट आई एम अ स्लो रीडर, मतलब दिन में एक दो पेज पढ़ लिए. To have a healthy mindset and all. मुझे ये था, मेरे पर्स के अंदर एक बुक आपको मिलेगी ही मिलेगी, whether it's my interest or no. But I have a habit of reading at least two pages before I go off to bed. And that can be any moment, any time of the day. Okay. So that's how I used to, जब मैंने read करना शुरू किया तब मुझे समझ में आया कि मैंने बोला अच्छा मुझे पता चला आप क्यों मारती थी मेरी माँ था बचपन में. Knowledge is the utmost important key in life. And that can unlock every kind of situation, every kind of problems in life that you're facing. It answers all your questions. And as in child, I never कोई बच्चा नहीं समझता, ऐसा लगता है क्या पढ़ने बिठा दिया. I never liked studies.
बट अब मुझे उतना ही अच्छा लगता है, बिकॉज मुझे लगता है कि शायद मैंने अपनी जिंदगी में कम उम्र में इतनी सारी चीजें देख ली, तो मुझे कनेक्टिविटी नहीं हो पाती है, तो भी मुझे पता है कि हाउ डू आई नीड टू लेट गो थिंग्स, आई फॉरगिव थिंग्स एंड आई ट्राई एंड मूव ऑन फ्रॉम द थिंग, आई आस्क फॉर द अपोलॉजीज सो दैट आई डोंट वांट टू हैव एनी काइंड ऑफ कनेक्शन और अ बैड कनेक्शन इफ द पर्सन इज रेडी. अगर वो इंसान होल्ड करना चाहता है दैट इज दैट पर्सन्स चॉइस, बट आई एम नॉट विलिंग टू गिव एनी काइंड ऑफ यू नो इतना सा भी कि भाई अगर माफी मिलती है तो ले लो, क्योंकि वो बहुत बड़ा शब्द है, तो यू यू नो यू इजीली मूव ऑन इन लाइफ, यू क्लियरिंग द स्पेस बेसिकली, यू नॉट यस यस. एंड मैंने भी बहुत लोगों के लिए होल्ड करके रखा था कि यार हमारी फील्ड जो आई हैव चोजन एंड द प्रोफेशन सच ब्यूटिफुल प्रोफेशन दैट आई हैव, यू नो एवरी डे आई हैव एन अपॉर्चुनिटी टू क्रिएट समथिंग न्यू, टू बी बिकम पार्ट ऑफ सम ब्यूटिफुल क्रिएशन, तो मुझे ऐसे लगता है जस्ट गो विद द फ्लो, जो जैसा होगा देखा जाएगा. एब्सोल्युटली, यू नो टॉकिंग टू यू आई एब्सोल्युटली अंडरस्टूड वन थिंग, लाइक हर इंसान का अपना एक तरीका होता है आगे बढ़ने का, योर्स इज यू एनालाइज द सिचुएशंस जो पास्ट में हो गई, यू काइंड ऑफ ऑब्जर्व थिंग्स एंड यू ट्राई एंड चेंज योरसेल्फ एंड दैट गिव्स यू अ किक, बिकॉज आई हैव सीन योर एनर्जी नाउ ऑन द कैमरा एंड योर एनर्जी इज सच दैट यू नो दैट दोनों तरफ से हो सकती है मिस्टेक्स, दोनों तरफ से माफी भी हो सकती है, एंड यू आर अ पर्सन हु विल लेट गो, बिकॉज यू आर इंटरनली अ पर्सन हु इज अ बिलीवर ऑफ लव एंड लेट अदर्स लिव लिव एंड यू नो कहते हैं ना जियो और जीने दो, दैट सॉर्ट ऑफ सिचुएशन जीने दो और मुझे मुझे अभी चाहिए कि मैं छोड़ो दादी तो दिस नॉट पार्ट ऑफ योर इंटरव्यू, पर मुझे बहुत सारी चीजें देख ली, तो मुझे बस हो गया, मैं तृप्त हो चुकी हूँ बहुत कुछ देख के. There, because lockdown ने सबको कुछ ना कुछ दिया है, you know, there is one thing which lockdown has given definitely to each one. And मुझे तो बहुत अच्छा लगा आपसे इंटरव्यू करके, knowing that so much you have already, you know, as a spiritual person, knowing that an actor also believes in these things is such a inspiring thing, I would say, because acting ke alawa your personality is more of a balanced personality then, which is inspiring. Haan, matlab main, I have, my life was not very easy for me. It was a big struggle. My mother was a single parent and mama hi papa the mere, sab kuch wahi thi. To maine unko struggle karte hue dekha tha. To maine unko jab dekha to maine apni life mein kuch promises kiye the ki main ye nahi karungi, main ye karungi aur main to aisa karungi, main waisa karungi. पर मैं ना अपने आप में बहुत बिलीव करती थी एंड मॉम वाज वेरी वेरी स्पिरिचुअल, अभी भी बहुत स्पिरिचुअल है, हमारे घर में पूजा पाठ और सब बहुत होते हैं, तो यू नो एनवायरनमेंट ही ऐसा है इसके लिए हमें बहुत अच्छा लगता है, बट मैं बहुत प्रैक्टिकल वर्ल्ड में रह के ये सारी चीजों का करना बिलीव करती हूँ, तो वो मुझे ज्यादा बेटर लगता है, क्योंकि आज के जमाने में अगर आप किसी को बोल दो कि भगवान ये कह रहा है तो बोलेंगे तेरे को मिलेंगे तो हमको मिलवाना, मेरी अपॉइंटमेंट फिक्स करवाना. दिस काइंड ऑफ दैट इज सो ट्रू एब्सोल्युटली. और कहीं ना कहीं वो है कि भगवान तो हम सब में ही यू नो है, इट्स जस्ट दैट उस भगवान को कोई कैसे डील कर रहा है, दैट इज ऑल अबाउट द डीलिंग थिंग, कैसे बैलेंस कर रहा है, डील कर रहा है. ठीक है, आई थिंक इट्स अ टॉपिक टू टॉक टू. Yeah, and yeah, this interview will give a lot of vision to people basically ki you know is time ko kaise deal karein, apne aap ko self analyze karein, and like you said that you know rishte alag alag rehkar jab saath mein rahe hain to kitna kuch space clear ho gaya hai, and they can also do that in their house, home and with friends and relatives jahan in logon ne ye nahi kiya hai, utilizing this time to clear the last past spaces and moving on. I think I would like to say you thank you so much first for coming on my interview, because this is going to be a very very special moment for people to see your this side, you know, that people know you as an actor, as somebody who has given a lot of impressions to people, but this spiritual side and this belief system, I hope that logon ki madad kare samajhne mein, that if she can do this at this point of fame,
वी शुड एटलीस्ट अप्लाई 10 पॉइंट्स फ्रॉम हर एंड बैलेंस आउट, बिकॉज इस वक्त की शायद ये सबसे बड़ी जरूरत है. राइट. Thank you so much, Rashmi, for being on my show. And I hope that this year works out so great for you and you get everything what you wish for. Thank you so much. Thank you. See you again. Bye.